हथेली पे चांद रख के मेरा इंतजार कर, हथेली पे चांद रख के मेरा इंतजार कर, सितारे पहन के आऊंगा, सितारे पहन के आऊंगा, तू एतबार कर, सितारे पहन के आऊंगा, मेरा एतबार कर, मैं तेरे साथ साथ हूँ, मेरा एतबार कर, मैं तेरे साथ साथ हूँ, कभी अपने सोच रंग में मुझको शुमार कर, हथेली पे चांद रख के मेरा इंतजार कर, सितारे पहन के आऊंगा, तू एतबार कर। बहुत अच्छा है, इसका शीर्षक है लंदन का गौतम। वाह, ये भी मैं तरन्नुम से पेश कर रहा हूं। समंदर से समंदर तक दिलों के फासले लिखे, समंदर से समंदर तक दिलों के फासले लिखे, दिलों के काफिले लिखे, दिलों के मसले लिखे, समंदर से समंदर तक वो लिखता था दिलों के दर में, दिलों के दरमियां की रोशनी ऐसे, वो लिखता था दिलों के दरमियां की रोशनी ऐसे, कि जैसे उसकी ख्वाहिश थी, कि जैसे उसकी ख्वाहिश थी, कि हम सब एक होकर जिंदगी का नूर बरसाएं, कि जैसे उसकी ख्वाहिश थी, कि हम सब एक होकर जिंदगी का नूर बरसाएं, कि हम नुक्ते लकीरों से, कि हम नुक्ते लकीरों से, नए शब्दों की रेखा से, नए शब्दों की रेखा से दिलों में नूर भर जाएं, सोए एहसास फिर जागें। बंद है कहानी हो, वो चाहत उनकी क्या थी, वो क्या चाहते थे, कहानी हो तो ऐसी हो के सच्चाई, कहानी हो के ऐसी हो के सच्चाई, अंधेरे वक्त का मैला कफन जब चीर के निकले, अंधेरे वक्त का मैला कफन जब चीर कर निकले, तो इस बेहिस जमाने को नया पैगाम दे जाए, तो इस बेहिस जमाने को नया पैगाम दे जाए। और आखिरी कुछ लाइनें हैं, गजल हो जा कोई कविता, उनके जो
असूल जा उनकी जो सिफतें सवात थी कि गजल हो जा कोई कविता के जा हो रंग दोहों का, गजल हो जा कोई कविता के जा हो रंग दोहों का, वहाँ छंदों की पायल मत भरे गीतों को बुनती थी। उनकी शायरी वजन में थी या नहीं थी, वहां मैंने ये कहा कि वहां छंदों की पायल मधुबरे गीतों को बुनती थी, मगर फिर एक दिन, मगर फिर एक दिन हमारी जिंदगी की संग दिल सौतन, मगर फिर एक दिन हमारी जिंदगी की संग दिल सौतन भटकती और आवारा वो मौत, भटकती और आवारा वो मौत न जाने किस दिशा को ले गई, न जाने किस दिशा को ले गई, लंदन के गौतम को न जाने किस दिशा को ले गई, लंदन के गौतम को जिसे हम अपनी यादों के झरोकों में समाए हैं, जिसे हम अपनी यादों के झरोकों में समाए हैं, समंदर से समंदर तक दिलों के फासले लिखे, दिलों के काफिले लिखे, दिलों के मसले लिखे।